Hi Chuzu, hi Cuckoo, hi my birdie. थोड़ा छुप रहा है ये, आई डोंट नो ये इनकी नेचर है या क्या है, या ये अभी छोटे हैं तो इसलिए इनको दे फील प्रोटेक्टेड इनसाइड और इन द डार्क, तो ये इस तरह से भाग के कपड़े के अंदर छुप जाता है। तो मैं इसको क्या करूं, अभी मैं इसको स्पेस दूं, इसको ज़्यादा टच नहीं करूं, इसको छोड़ दूं, या मैं इसको प्यार कर सकती हूँ अभी इसी तरह। आई डोंट नो, प्लीज़ गाइड मी। बट इट्स सो क्यूट, isn't it? Hello Coco, Coco, Coco.